الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم سورة حجرات آیت نمبر 12 حاضرین جمعہ دینی ملی بھائیو عزیز ساتھیو بزرگوں نوجوانوں پیارے بچوں تمام قسم کی تعریفات اس ذات کے لیے جس کا کوئی ہمسر نہیں کوئی مد مقابل نہیں اور جس کا کوئی ساجھی و شریک نہیں جو پوری کائنات کا مالک کل ہے بعدہ درود و سلام ہو عمومی طور پر تمام انبیاء و رسل اور خصوصی طور پر نبیوں کی آخری کڑی آخری سلسلہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ مبارک وسلم علیہ کہ جنہوں نے اپنی تمام تر عمر عزیز کو ہم انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کے خاطر صرف کر دی۔ حاضرین خطبہ مسنونہ کے بعد آپ حضرات کے سامنے سورہ حجرات کی آیت نمبر 12 پڑھی گئی ہے۔ اس آیت کے تناظر میں آج کے اس خطبے کا جو موضوع اور ٹاپک ہوگا انشاءاللہ وہ غیبت اور اس کی تباہ کاریاں۔ اس موضوع کے تحت وقت کے اعتبار سے چند باتیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا، اللہ رب العالمین سے یہ التجا اور دعا کرتے ہوئے کہ اے بار الہ تو ہمیں اس کبیرہ گناہ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دے۔ ٹاپک کا پہلا حصہ ہوگا غیبت کا معنی و مفہوم، دوسرا حصہ ہوگا غیبت کی مذمت، تیسرا حصہ ہوگا انشاءاللہ چونکہ ہم مسلمان ہیں تو غیبت کے حوالے سے ہمارا رد عمل، ہمارا موقف کیا ہونا چاہیے، چوتھا حصہ ہوگا انشاءاللہ کہ غیبت کی تباہ کاریاں کس حد تک ہو سکتی ہیں، شاید کہ ہم یہیں تک پہنچیں اور ہمارا کچھ حصہ باقی رہ جائے گا۔ تو پہلی چیز غیبت کسے کہتے ہیں؟ غیبت یہ عربی زبان کا ایک کلمہ، ایک ورڈ ہے جس کا مادہ اور روٹ ورڈ غین یا اور با ہے۔ غابہ یا غیبو کا معنی ہوتا ہے چھپ جانا، دکھائی نہ دینا۔ ہم کبھی کبھار اپنی عام بول چال میں بولتے ہیں کہ بھائی ہم سے فلاں چیز غائب ہو گئی، یعنی ہم اسے دیکھ نہیں پا رہے ہیں، تو یہ لغوی معنی ہے۔ اسی سے غابہ یا غیبو غیبتاً و غیبتاً و اغتابہ یغتاباً کا معنی ہوتا ہے کسی شخص کی برائی بیان کرنا۔ اور یہ چیز واضح ہو کہ غیبت یہ عدم موجودگی میں کی جاتی ہے۔ اگر آپ کسی کی برائی اس کے سامنے کر رہے ہیں اور آپ حق بجانب ہیں تو یہ آپ کی صداقت، آپ کی حقانیت، آپ کی حق گوئی ہے، آپ کی دلیری ہے، یہ غیبت نہیں ہے۔ تو کسی شخص کا عدم موجودگی میں برائی بیان کرنا یہ غیبت، یہ لغوی معنی ہے۔
शरई तारीफ गीबत की। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़ुबान मुबारक से गीबत की तारीफ कर दी। सही मुस्लिम के हवाले से किताबुल बिर बाब तहरीम अलगीबा हदीस नंबर 2589। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हदीस हैं, वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम के दरमियान तशरीफ़ फरमा थे। आप कुछ बातें कर रहे थे, उसी दरमियान आपने सहाबे किराम से एक चीज़ पूछ ली, अतदरून अमल गीबा, ऐ मेरे साथियों, ऐ मेरे दोस्तों, आप में से किसी को पता है गीबत किसे कहते हैं? गीबत किस चीज़ का नाम है? आप में से किसी को पता है? सहाबे किराम ने जो तरीक़ा इख्तियार किया वो अमूमी तौर पे हमें और आप को सबको इख्तियार करना चाहिए, बिलखसूस हम उलमा तबका को। अगर हमसे और आपसे कोई चीज़ पूछी जाए, नॉलेज और जानकारी हो, तो हम ज़ुबान खोलें, वरना यह हाला कर दें अल्लाह और उसके रसूल की जानिब। जैसा कि सहाबे किराम ने क्या कहा इस सवाल पर, अतदरून अमल गीबा, सहाबे किराम ने यह हाला कर दिया अल्लाह और उसके रसूल की जानिब, अल्लाह रसूलहु आलम। अच्छा, ये सहाबे किराम का तरीक़ा रहा है, वल्लाहु आलम बिस्सवाब का तरीक़ा इख्तियार कब करते थे? दो मौके हुए, या तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम अदब रिस्पेक्ट करते हुए, जानने के बावजूद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं, हम अपनी ज़ुबान कैसे खोलें, एहतराम अदब, और कभी कभार हकीकी मानों में नहीं जानते थे, जिसकी बुनियाद पर ज़ुबान नहीं खोलते थे, भाई हमें नहीं मालूम है कह देते थे, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जाने। तो हमें और आपको भी ये तरीक़ा इख्तियार करने की ज़रूरत है कि जब हमसे और आपसे कोई चीज़ पूछी जाए, हम और आप उसे ना जाने। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब ये कहा गया कि अल्लाह रसूल आलम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब जो तरीक़ा इख्तियार किया, वो तरीक़ा आवामुन नास को, पब्लिक को, ऑडियंस को, सवाल करने वाले को इख्तियार करना चाहिए। दोनों जानिब से चीज़ें हैं। आपने मौलवी साहब से कोई सवाल कर लिया, मौलवी साहब बताने से रहे बेचारे, तो ऐसा होता है, देखने में, मुशाहदे में ये चीज़ आती है, लोग मौलवी साहब का, मुफ्ती साहब का मजाक उड़ाने लगते हैं थोड़ी देर के लिए। अरे मौलवी साहब क्या हुआ, 8 साल 10 साल मदरसे में आपने रोटी तोड़ी, एक छोटा सा सवाल पूछ लिया बताने से रहे, आपसे ज़्यादा तो मैं जानता हूँ, ऐसा होता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबे किराम ने अपनी पूरी ज़िंदगी तज दी, फिर भी सहाबे किराम ना जान सके, मालूमात ना हो सकी, तो हम और आप 8 साल 10 साल पढ़ करके ऐसा मुमकिन नहीं है दोस्तों कि कोई ऐसा सवाल आप कर लें, हम और आप बताने से रहें, फिर मजाक किस चीज़ का? मजाक नहीं उड़ाना चाहिए हमें और आपको, सवाल करने वाले को, फतवा पूछने वाले को ये तरीक़ा इख्तियार करने की ज़रूरत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ भी नहीं झिड़का, बुरा भला नहीं कहा, आप मेरे साथी हो, आप पूरी ज़िंदगी के अक्सर लम्हात हमारे साथ गुजार रहे हो, सुबह शाम हमारे साथ कर रहे हो, एक मामूली सी चीज़ पूछ ली बताने से रहे, क्या फ़ायदा है साथ रहने का? कुछ भी नहीं कहा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, ठीक है, आप में से किसी को नहीं पता है गीबत के ताल्लुक से, हवाले से, तो मैं बता देता हूँ। क्या कहा? ज़िक्र का अखा कभी मायकरा, कि आप अपने भाई के हवाले से ऐसी बात कह दो जो उसे बुरी लग जाए। ये चीज़ जहन में रहे कि आप जो बात कर रहे हैं वो आपके सामने मौजूद नहीं है, तभी तो गीबत है। आप कोई बात कह दो अपने भाई के ताल्लुक से जो उसे बुरी लग जाए। आपके जहन में भी बात आ रही होगी मौली साहब, गरचे वो ऐब, वो बुरी चीज़, वो बुरी सिफत, वो बुरी खसलत उसके अंदर मौजूद है, फिर भी ये क्या गीबत होगी? हफ्ते में एक दिन जुमा आता है, वो जुमा भी नहीं पढ़ता है, हमने यही तो सिर्फ कहा है मौली साहब, वो जुमा के दिन भी नहीं आता है, और तो कुछ नहीं कहा है। वो बुरी चीज़ उसके अंदर पाई जा रही है, तो क्या ये गीबत है? सहाबे किराम के जहन के अंदर भी ये सवाल पैदा हुआ
क्या सवाल पैदा हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ीला अफरअयता इन काना फी अखी मा अकूल, अल्लाह के रसूल आपका नज़रिया क्या है, आपकी राय क्या है, आप क्या कहोगे ऐसे शख्स के ताल्लुक से कि जिस शख्स के ताल्लुक से मैंने वही बात कही है जो बुरी खसलत जो ऐब उसके अंदर पाई जा रही है, तो क्या ये भी गीबत है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, इनका नफी मा तकूल फ़कद इग्तबतहु व इल्लम यकुन फी फ़कद बहतहु, हाँ गरचे उसके अंदर वह बुरी खसलत पाई जाती है और आपने उस बुरी चीज को दूसरे से कह दिया है जो उसे बुरी लग गई, फकद इख्तबतहू, दोया कि आपने उसकी गीबत की है, यही तो गीबत है। वइल्लम यकुन फी फकद बहतहू, और अगर उसके अंदर बुरी खसलत नहीं पाई जा रही, वो पंचगाना नमाज के लिए टाइम पर आता है बेचारा, आपने कह दिया कभी नहीं आता है, यानी वो बुरी खसलत नहीं पाई जाती है, फकत बहाता हूं, तो गोया कि आपने उस पर इल्जाम लगाया, तोहमत लगा दी। ये गीबत और इल्जाम में फर्क है दोस्तों। बुरी चीज अगर पाई जा रही है उसे बुरा लग जा रहा है तो गीबत है, बुरी चीज नहीं पाई जा रही है आपने खुद अपनी जानिब से गढ़ लिया है, बना लिया है, फिर लोगों में आम कर दिया है, तो ये इल्जाम और तोहमत है। ये गीबत का माना और मफहूम है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, दूसरे हिस्से पे आते हैं, गीबत की मजम्मत। गीबत ऐसा जुर्म है, ऐसा भयानक गुनाह है, आज की तारीख में मैं नहीं जानता, खैर मैं हूं या आप हूं, माशरे और समाज का कोई भी फर्द हो, मैं नहीं जानता हूं कि वो गीबत ना करता हो, माज़अल्लाह, अल्लाह हम सबको बचाए। ये अलग चीज है कि गीबत किसी के अंदर कूट कूट के भरी होती है और कोई ऐसा शख्स कभी कभार वो गीबत कर बैठता है जाने अनजाने में, ना चाहते हुए भी। ये फर्क है, मतलब एक शख्स है वो अगर किसी की गीबत बुराई नहीं कर लेता है तो उसका हाजमा सही नहीं रहता है, एक दूसरा शख्स है जो मजबूरी में कभी गीबत कर लेता है, अनजाने में गीबत कर लेता है, ना चाहते हुए भी कर लेता है। ये फर्क है, मैं हूं आप हूं, सुबह से शाम तक कौन सा ऐसा लम्हा है, कौन सा ऐसा वक्त हमारा जाता है जिसमें हम और आप गीबत ना करते हो, बुराइयां ना करते हो, तो इसकी मजम्मत क्या है दोस्तों, इसकी बुराई क्या है? इसी चीज को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह हुजरात के अंदर इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज्तनिबू कसीरन मिनज़्ज़न, मोमिनों की जमात बहुत ज्यादा सुए जन बदगुमानी से बचो, यकीनन कभी कभार सुए जन यह गुनाह हो जाता है, एक दूसरे के टो में मत पड़ो, भेद मत तलाशो, वला यक्तब बाज़ुकुम बाज़ा, और तुम में से कोई शख्स किसी की गीबत ना करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह चीज कहने के बाद हमसे और आपसे एक सवाल कर रहा है, यह सवाल हमसे और सबसे है और इस सवाल का जवाब हमें ढूंढना है। अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुला लहमा अखीहि मैतन फकरहतुमूह, दुश्मनी किस हद तक क्यों ना बढ़ जाए, हम और आप अपने सगे भाई के जानलेवा दुश्मन क्यों ना बन जाएं, रिश्तेदारियां मुनक़ता क्यों ना हो जाएं, आपका भाई आपसे हमेशा हमेशा के लिए क्यों ना रूठ जाए, रिश्तेदारियां क्यों ना खत्म हो जाए, दरवाजे क्यों ना बंद हो जाए, लेकिन मैं ये नहीं जानता हूं कि कोई ऐसा बंदा भी आपको मिलेगा जो अपने सगे मरे हुए भाई के गोश्त को खाना पसंद करता हो। यह गीबत है, गीबत की यह हौलनाकी है। हम अपना मुआयना करें, अपनी तशखीस करें, अपना पड़ताल करें, किसी के कहने की जरूरत नहीं है। माशरे में हर शख्स अपनी तशखीस करे, अपने गिरेबान में झागे कि वो सुबह से शाम तक नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक सुम्मा नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक अपने सगे मरे हुए भाई के गोश्त को कितनी बार नोच नोच के खाना पसंद करता है, नऊज बिल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे और आपसे यही सवाल कर रहा है, क्या तुम में से कोई ऐसा शख्स है जो ये पसंद करता हो कि वो अपने सगे मरे हुए भाई के गोश्त को खाना पसंद करता हो? अल्लाह रब्बुल आलमीन फौरन जवाब भी दे रहा है, फकरे तुम इस चीज को पसंद नहीं करोगे, हरगिज नहीं पसंद करोगे, लेकिन हम अपने करतूत से, अपने आमाल से
अपने गुफ्तार से, अपनी बात से, अपनी गीबत से, नऊज़ बिल्ला, कितनी बार हम अपने सगे मरे हुए भाई के गोश्त को खाते हैं दोस्तों। हमें और आपको अपने आप को गीबत से बचाने की ज़रूरत है दोस्तों, ये गीबत है। वत्तकुल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरो। इन्नल्लाह तव्वाबुर रहीम, अल्लाह रब्बुल आलमीन तौबा को कबूल करने वाला और रहम व करम का मामला करने वाला है। एक हदीस मुसनद अहमद की रिवायत है, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हदीस है, लंबी हदीस है, महल इस्तिशहाद में मैं जाऊँगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार एक कब्रिस्तान से जा रहे होते हैं, जाते जाते आप को दो कब्रें मिलती हैं साइड में किनारे पर। आपने चलते हुए कहा, इन्नहुमा लयुअज़्ज़बान वमा युअज़्ज़बान फी कबीर, अम्मा अहदुहुमा फयुअज़्ज़बु फिल बौल व अम्मा अल आखर फयुअज़्ज़बु फिल गीबा, रवाहु अहमद फी मुसनदे। आप चल रहे होते हैं, आपने चलते हुए कहा कि इन दोनों कब्र वालों को अजाब दिया जा रहा है। रीजन, सबब और वजह क्या है अजाब का? अम्मा अहदुहुमा फयुअज़्ज़बु फिल बौल, दोनों कब्र वालों में से पहले कब्र वाले का मसला क्या है, रीजन क्या है अजाब का? कि वो जब तक दुनिया में था, जब तक वो जिंदा था, अपने आप को पेशाब की गलाजत और उसके छींटों से नहीं बचा पाता था। आज की पीढ़ी देखिए, आज का मुआशरा देखिए, आज के सोसाइटी को देखिए, बिलखसूस नौजवान तबका को देखिए, पैंट पहने हुए हैं, पैंट पहने हुए हैं, जींस पहने हुए हैं, इतना टाइट है, इतना टाइट है कि वो बैठ नहीं सकते। इस नुक्कड़ पे, इस कोने पे, इस गली में देखने में आती है चीज, चैन सरकाया, जानवरों की तरह खड़े हुए, पेशाब किया चलते बने। किसी अल्लाह वाले ने, किसी अच्छे इंसान ने पूछ लिया अगर, भाई चेहरे मोरे से तो आप मुसलमान दिखते हो, अब्दुल्ला अब्दुल रहीम दिखते हो, खड़े होकर के आप पेशाब क्यों कर रहे हैं भाई साहब? जवाब क्या मिलता है? अरे मुली साहब, अरे हाजी साहब, अरे फला साहब, अभी ये पैंटियाँ न्यू लेकर के आया हूँ, फला मॉल से लेकर के आया हूँ, बड़ी कीमती है, जीन्स है, हजारों में लेकर के आया हूँ, अगर बैठूंगा तो फट जाएगी। आपको किसने कहा कि आप सरेआम अपनी इज्जत को नीलाम करो? किसने कहा कि आप अपनी इज्जत को फाड़ो? किसने कहा इतनी सख्त, इतनी टाइट पैंट पहन करके आओ? मैं मुखालिफ नहीं हूँ पैंट और शर्ट का, मैं भी पहन सकता हूँ, गरचे आप लोग जब मैं पहन लूँ तो जीने ना दें, ये अलग बात है, मुआशरा ना जीने दे, मुआशरा उंगलियाँ उठाए, लेकिन मैं भी पहन सकता हूँ। कब? शरीयत इस्लामिया ने लिबास पहनने के जो शुरूत मुतय्यन कर रखे हैं, जो कवायद बना रखे हैं, उनका एतबार करते हुए मैं भी पहन सकता हूँ गरचे मुली साहब हूँ। जैसे अगर अल्लाह ने आपको मर्द बनाया है, औरत नहीं, अगर अल्लाह ने आपको मर्द बनाया है तो आपका लिबास टखने से ऊपर हो। कितने लोग ऐसे मिलते हैं जिनका लिबास टखने से ऊपर हो? अक्सर ये मजार्टी में देखने को आता है, मस्जिद में आएंगे, दरवाजे के पास पहला काम क्या होगा? झुकेंगे, झुक करके क्या करेंगे? पैंट को, पजामे को फोल्ड करेंगे टखने से ऊपर। यानी अब तक आप दूसरे जिन्स थे, मस्जिद में आ गए, दूसरी जिन्स आपकी हो गई। शरीयत इस्लामिया ने मर्द को हमेशा टखने से ऊपर अपने लिबास को पहनने के लिए कहा है, ना कि नमाज के लिए सिर्फ, ना कि मस्जिद में आने के लिए सिर्फ, हमेशा हमेशा के लिए कहा गया है, और औरतों को इसके बराक्स, इसके अगेंस्ट, इसके अपोजिट में। तो टखने से ऊपर हो आपका लिबास, ढीला ढाला हो, किसी कौम की मुशाबियत ना रखता हो, बारीक ना हो कि आपका अंदर का हिस्सा दिखाई दे, बहुत ज़्यादा भड़कीला ना हो, रंग बिरंग का ना हो, इन तमाम का ख्याल करते हुए कोई भी बंदा पहन सकता है, लेकिन कहाँ इसका ख्याल किया जाता है। बहरहाल, रहा पहले कब्र वाले का मसला, जब तक वो दुनिया में था अपने आप को पेशाब के छींटों से नहीं बचा पाता था। दूसरा वाला, वअम्मल आखर फयुअज़्ज़बु फिल गीबा, दूसरे कब्र वाले का मसला क्या है कि वो जब तक दुनिया में था, जब तक चला नहीं गया दुनिया से, जब तक एक दूसरे की गीबत नहीं कर लिया करता था, उसका हाजमा ही सही नहीं रहता था,
उसका होश ठिकाने नहीं आता था, उसको सुकून नहीं मिलता था, उसे बेचैनी सी रहती थी, उसकी धड़कनें तेज रहा करती थी। हाँ, जब एक दूसरे की गिबत कर लिया करता था उसे चैन मिल जाता था, उसे सुकून मिल जाता था, जिसकी बुनियाद पर मरने के बाद की जो पहली डगर, पहला मंजिल, पहली जगह, उसे अल्लाह रब्बुल आलमीन यहां पर अजाब से दोचार कर रहा है। ये गीबत की मजम्मत है दोस्तों, गीबत के हवाले से ये भयानक भयानक अलमनाक अजाब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुतय्यन कर रखे हैं। हमें और आपको चाहिए कि हम अपने आप को हद दर्जा गीबत से अवॉइड करें, अपने आप को बचाएं। टॉपिक का तीसरा हिस्सा, चूंकि हम मुसलमान हैं, हमने ये जान लिया, हमारे इल्म और नॉलेज में ये चीज आ गई कि गीबत इतना भयानक जुर्म है, तो फिर हम अपने आप को गीबत से बचाएं कैसे, अपने आप को गीबत से बचाएं कैसे, हमारा रद्द अमल क्या होना चाहिए, हमारा मौकिफ क्या होना चाहिए, हमारा नजरिया क्या होना चाहिए। तो गीबत के हवाले से हमारा नजरिया, हमारा मौकिफ क्या होना चाहिए दोस्तों, तीन नजरिया हमें कायम करना पड़ेगा, तीन नजरिया। पहली चीज ये कि हम गीबत ना करें, ये कोशिश करें कि हम किसी की गीबत नहीं करेंगे। नंबर दो, गीबत ना सुने, इसके बारे में भी पूछा जाएगा क़यामत के दिन, इन समा वल बसरा वल फुआदा कुल उलाइका काना अनहु मसूला, सूरह इसरा नंबर 36, कि आंख, कान, दिल के अंदर धड़कता हुआ दिल, इन तमाम से अल्लाह रब्बुल आलमीन क़यामत के दिन पूछेगा। कान का काम है सुनना, अल्लाह रब्बुल आलमीन क़यामत के दिन पूछेगा, ऐ मेरे फला बंदे, ऐ मेरे फला बंदे के फला कान, फला बंदा फला वक्त में फला शख्स की गीबत कर रहा था, तूने सुना क्यों? कान जवाब देगा या नहीं, पता क्या चला? हमें और आपको चाहिए कि हम गीबत ना करें, गीबत ना सुने। तीसरा नजरिया, तीसरा मौकिफ, अगर कोई बंदा गीबत करता है तो उसे हत्तल मकदूर रोकें, कोशिश करें रोकने की। देखिए हमारी शरीयत, मजहब इस्लाम कितना रहम और करम का मामला करने वाला है, किसी भी बुरी चीज को रोकने के लिए हमारी शरीयत ने तीन स्टेप बनाए, बुरी चीज को रोकने के लिए तीन तरीके बताए। अगर हमारी शरीयत चाहती, हमारा अल्लाह चाहता, हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते, तो सिर्फ एक ही स्टेप पे, एक ही तरीके पे बस कर देते, आप रहो या जाओ, आप झेलो या नहीं, हमें इससे लेना देना नहीं, एक ही तरीका रहेगा बस। लेकिन नहीं, रहम व करम का मामला करने वाला है, हमारी शरीयत के अंदर बहुत ही रहम व करम का मामला पाया जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत अबू सईद अल खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु रवी हदीस, वो कहते हैं कि समय तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, मैंने अल्लाह के रसूल को ये चीज कहते हुए सुनी, क्या? मन रहा मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदिही फइन लम यस्तते फबिलिसानी फइन लम यस्तते फबिकल्बी वज़ालिका अज़ाफुल ईमान, रवा मुस्लिम फी सहीही किताबुल ईमान हदीस नंबर 150। अल्लाह के रसूल ने कहा, तुम में से कोई भी शख्स, ये लफ्ज़े मन पूरी कायनात के इंसानियत को शामिल है, पूरे मुसलमानों को शामिल है लफ्ज़े मन। माशरे में, समाज में एक चीज देखने को मिलती है कि कहीं बुरा काम हो रहा तो ये मुली साहब के ऊपर है, जाकर के रोके, मुली साहब के ऊपर लाजिम हो गया है कि हर बुरी चीज को रोके। बिला शक है, इल्म और नॉलेज के एतबार से मौलवी साहब पर, आलिम साहब पर ये बोझ भारी है, ये जिम्मेदारी उन पर आयद है, लेकिन क्या आप पर नहीं है? अल्लाह ने आपको इससे बरी नहीं किया है?
नॉलेज के एतबार से, इल्म के एतबार से, जानने के एतबार से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको भी ये मसूलियत, ये जिम्मेदारी दे रखी है कि दुनिया के अंदर आप जब कोई चीज, कोई बुरी चीज होता हुआ देखो तो आप हत्तल मकदूर उसे रोकने की कोशिश करो। यही तो कहा अल्लाह के रसूल ने, मन रहा मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदिही, तुम में से कोई भी शख्स जब किसी बुरी चीज को होता हुए देखे तो पहला स्टेप, पहला तरीका रोकने का अपने हाथ का इस्तेमाल करें। हाथ का इस्तेमाल करें, कोई गीबत कर रहा है अपने हाथ को उठाए उसके मुंह पे रख दे, फला शख्स गीबत मत कर यार, बुरी चीज है, बुरी बला है, गुनाह कबीरा में से है, क्यों अपने आप को मुसीबत में डाल रहा है, मरने के बाद फंस जाएगा यार, उसको समझाएं, हाथ अपना इस्तेमाल करें। लेकिन अगर आपको खौफ है, अंदेशा है, डर है कि मैं अगर सामने वाले को रोकने गया, ये तो इलाके का डॉन है, भाई है, इसी की चलती है, इसी का बोलबाला है, सरफिरा आदमी है, अगर उसे रोकने गया तो अपना तियां पाचा हो जाएगा, अपनी खैर नहीं है, पता नहीं क्या से क्या हो जाएगा, मालूम नहीं। अगर ये इस किस्म का डर है तो हमारी, हमारा मजहब कहता है कि ऐसी सूरत में अपने आप को मुसीबत में मत डालो, दूसरा तरीका इख्तियार करो, दूसरा स्टेप इख्तियार करो। फ़इल्लम यस्तते, अगर ताकत नहीं रखता है तो क्या करें, फबिलिसानी, दूर दूर से काम चला ले, जुबान इस्तेमाल करें। आप वहां हैं, मैं यहां हूं, मैं इतनी दूर से आपको करूं, भाई गीबत मत करो यार, तराजू मत मारो, बेईमानी मत करो, हुकूक की अदायगी क्या करो, हक तलफी मत करो, दूर से पीछा करेगा तब तक मैं निकल जाऊंगा। लेकिन अगर फिर भी खौफ है, फिर भी डर है कि वही पहला वाला मामला, पता नहीं क्या से क्या हो जाएगा, तो अब दूसरा तरीका भी इस्तेमाल मत कीजिए, तीसरा तरीका इस्तेमाल कीजिए। और इस तीसरे तरीके को इस्तेमाल करने से मेरे नज़दीक, मेरा मानना यह है कि दुनिया की कोई भी ताकत आपको नहीं रोक सकती है। अगर आपने इस तीसरे तरीके को इस्तेमाल करने से अपने आप को महफूज कर लिया, बचा लिया, यानी इस्तेमाल नहीं किया, तो ऐसी सूरत में हमें और आपको अपने ईमान की खैर मनानी पड़ेगी, खैर मनानी पड़ेगी। यानी अगर हमने तीसरा स्टेप इस्तेमाल नहीं किया तो वो गोया कि हम बगैर ईमान के हो गए, बेईमान हो गए, ईमान का कोई दर्जा बाकी नहीं रहा। कैसे, फ़इल्लम यस्तते फ़बिकल्बी, अगर आप पहला स्टेप इस्तेमाल नहीं कर सकते, दूसरा तरीका इस्तेमाल नहीं करते, तो उस बुरी चीज को माशरे में, समाज में, सोसाइटी में, आपके घर में, खानदान में, आपके साथ रहने वाले अफराद के अंदर जो बुरी चीज पाई जा रही है, उस बुरी चीज को कम से कम हम और आप अपने दिल के अंदर बुरा महसूस कर लें। कौन रोकेगा इससे, बुरा तो महसूस कीजिए, बोल नहीं पा रहे, हाथ का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे, बुरी चीज को बुरा महसूस कर लीजिए, तो इसका फायदा क्या होगा। वज़ालिका अज़ाफ़ुल ईमान, दिल के अंदर बुरी चीज को बुरा महसूस करना गोया कि ये ईमान का निचला दर्जा है, गोया कि आपने ईमान के निचले दर्जे को बचा लिया, ईमान बच गया आपका। लेकिन अगर तीसरा तरीका भी इस्तेमाल नहीं किया तो गया निचला हिस्सा, कमतर हिस्सा ईमान का, वो भी आपके हाथ से निकल गया और आप क्या हुए, बगैर ईमान के हो गए। वज़ालिका अज़ाफ़ुल ईमान, ये गीबत के ताल्लुक से हमारा नजरिया, हमारा मौकिफ और हमारा रद्द अमल होना चाहिए। दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी बुराइयां हुई हैं, इसे इनकार नहीं किया जा सकता है, यकीनन हुई हैं, गीबत तक भी हुई है, जिनाकारी भी हुई है, चोरी भी हुई है, रिफरेंस है, हवाला जात है, इसी तरीके से गीबत भी हुई है। अरे मौलवी साहब, तब तो बड़ा अच्छा, उस जमाने में भी गीबत होता था, अभी भी गीबत बराबर है, फर्क है। उस जमाने में हमारे असलाफ साहब इकराम कुरून उला, कुरून मुफज्जला के अंदर किसी भी शख्स से जब कोई गलती हो जाती थी तो जब तक अल्लाह रब्बुल आलमीन को राजी ना कर लेता था अपने तौबा इस्तिग़फ़ार से, अपने रोने से, गिड़गिड़ाने से,
अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने सजदा रेज होने से जब तक उसको चैन ना मिलता था। हम और आप गलतियों पे गलतियां करते जाते हैं, बेईमानियां करते जाते हैं, अय्याशियां करते जाते हैं, चुगलखोरियां करते जाते हैं, गीबत करते जाते हैं, हुकूक तलफी करते जाते हैं, नाजायज कितने काम करते जाते हैं, लेकिन हमारे ऊपर कुछ भी असर नहीं पड़ता। ये फर्क है, ये इम्तियाज है, ये तफावत है पहले के और आज के लोगों में। उन्हें चैन ना मिलता था, हम रातों रात चैन की नींद सोते हैं, हम पर कुछ असर नहीं होता। ये फर्क है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे चहेती और लाडली बीवी कौन सी दोस्तों? हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा। वो खुद कहती हैं गीबत के ताल्लुक से, قلت للنبي صلى الله عليه وسلم حسبك من صفية كذا وكذا। सुनन अबू दाऊद की रवायत, किताबुल अदब बाबुन फिल गीबा, हदीस नंबर 4875। वो खुद कहती है मैंने अल्लाह के रसूल से कहा, अल्लाह के रसूल जरा सफिया से बच बचा के रहना, ये ऐसी और तैसी है। कज़ा व कज़ा, गीबत हो गई या नहीं? हते सफिया सुनेंगी तो उनको बुरा लगेगा या नहीं? कुछ और नहीं कहा था। क्यों अपने आप को बच बचा के रखना है, क्या बुराई है, क्या ऐब है, कौन सी बुरी खसरत पाई जा रही, कुछ भी नहीं कहा था दोस्तों, कुछ नहीं कहा। कज़ा व कज़ा, अल्लाह के रसूल सफिया से बच बचा के रखना, ये ऐसी और तैसी है। हजरत मुसद्दद के अलावा दीगर जो रावियानी हदीस है उनका मानना है, उनका मानना है, नजरिया है, शायद वो क्या कहना चाहती थी, तानी वही कसीरा, शायद हजरत आयशा ये कहना चाहती थी कि अल्लाह के रसूल हजरत सफिया से जरा बच बचा के रहना, क्यों? इसलिए कि वो बटली और पस्त कद है, शायद वो कहना चाहे, लेकिन कहा नहीं था हजरत आयशा ने, गेस कर रहे, अंदाजा लगा रहे। क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा की पीठ थपथपाई और कहा वाह क्या अच्छी बीवी मिली है, क्या अच्छे अंदाज में गीबत कर लेती है, क्या बुराइयां कर लेती हैं, हम और आप ऐसे तो करते हैं, क्या अच्छी बीवी मिली यार, दूसरे उसके बिल्कुल सीने और दिमाग के अंदर जो चीज थी निकलवा लिया, उगलवा लिया, बहुत ट्रिक वाली बीवी मिल गई, फैशनेबल बीवी मिल गई। कुर्बान जाए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्यार अपनी मोहब्बत अपनी जानिब, उल्फत अपनी जानिब, हुकूक अपनी जानिब, लेकिन जब किसी दूसरे के हुकूक की बात आ जाए, हक तलफी आ जाए, किसी के इज्जत के साथ खिलवाड़ करने का मामला पेश आ जाए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां नर्म मिजाज थे वहां पे सख्त भी थे दोस्तों। नकील कसी हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का, और क्या कहा, या आयशा लकद कुलती कलिमतन लव मुज़िज़त बिबाइल बहरी लमज़िज़त हो। आयशा आज की तारीख में आज तूने एक ऐसी बात कह दी है कि अगर तुम्हारे इस बात को, तुम्हारे इस कलमे और वर्ड को ले जाकर के समंदर की पानी में मिलाया जाए तो पूरा का पूरा पानी जहर आलूद और कड़वा हो जाएगा। ये गीबत है दोस्तों, ये गीबत है जो हम और आप सुबह शाम करते हैं, जिसके बगैर हमें और आपको चैन और सुकून नहीं मिलता है। हज़रत आयशा ने, हज़रत आयशा की नकील कसी नहीं चलेगा। लाडली है आप, चहेती बीवी हैं आप, लेकिन किसी की गीबत नहीं कर सकती हैं, किसी की बुराई नहीं कर सकती हैं। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था दोस्तों, यही तरीका हमें और आपको अपनाने की जरूरत है। मोहब्बत कीजिए, प्यार अच्छे अंदाज में दीजिए, लेकिन जहां बुराई देखे वहां पे हमें और आपको चाहिए कि हम नकील कसें, लगाम कसें, छूट ना दें दोस्तों। और देखें, आगे बढ़ता हूं, तीन चार मिनट और लूंगा, चौथे हिस्से पे आऊंगा, सरसरी तौर पे बात करूंगा। गीबत की तबाहकारियां, चौथा हिस्सा तकरीर का, किस हद तक मुमकिन है। अगर हम और आप इंसान की जिंदगी को डिवाइड करें, बांटें, मुनकसिम करें, तकसीम करें, तो इंसान की जिंदगी को हम और आप तीन हिस्सों में बांट सकते हैं। नंबर एक, दुनियावी जिंदगी जिसमें हम और आप पल बल रहे हैं, जी रहे हैं। नंबर दो, बरजखी जिंदगी। बरजखी जिंदगी मतलब मरने के बाद से लेकर के
जब तक क़यामत कायम नहीं होगी उस वक्त के अय्याम को, दिनों को, अदवार को बरज़खी ज़िंदगी कहते हैं। उखरवी ज़िंदगी, क़यामत कायम होगी, हिसाब किताब होगा, उसके बाद जो भी मामलात होंगे उसको उखरवी ज़िंदगी कहा जाता है। दुनियावी ज़िंदगी में देख लेते हैं, और इस पर बात करने से पहले एक सवाल मैं आपसे करूंगा, जवाब चाहिए। हमें और आपको दोस्तों इस दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा मोहब्बत प्यार किससे मिलती है? मुख्तलिफ जवाब मिलेगा। छोटे छोटे नन्हे बच्चे हैं, सबसे पहले अब्बा अम्मा का नाम नहीं लेते, दादा दादी, नाना नानी, बुजुर्गों का, जिनके पास ज्यादा, जिनसे ज्यादा घुल मिल जाते। बड़े हो गए, जो स्कूल और कॉलेज जाने लगे वो कहेंगे कॉलेज और स्कूल में वहां मिलता है। शादी हो गई, नई नवेली बीवी मिल गई, बीवी से मिलती। जवाब सही है दोस्तों? क्या उनका ये जवाब देना सही है? मेरे नजदीक नहीं है। मेरा ये मानना है, मेरा ये नजरिया है कि दुनिया की तमाम मोहब्बतों को तराजू के एक पलड़े में रख दिया जाए और मां की ममता को, मां की मोहब्बत को तराजू के दूसरे पलड़े में रख दिया जाए तो इंशा अल्लाह अजीज मां की ममता दुनिया की तमाम मोहब्बतों पर भारी पड़ेगी। आपको मानना पड़ेगा। आप उम्र दराज हैं, शादीशुदा हैं, आपसे और बीवी से अनबन होती है या नहीं? ये फितरी चीज है। हफ्तों लग जाते मनाने में, साल लग जाते, कभी कभी तलाक की नौबत आ जाती है, लेकिन कुर्बान जाइए मां की ममता पर। जब हम और आप छोटे हुआ करते थे, अगर कभी बुखार आ गया, करवट बदली, मां ने आपके माथे पे अपना हाथ रखा, माथा गर्म मिला, मां की पूरी रात की रात वाली नींद गायब हो जाती, और बीवी करवट बदल करके खर्राटे की नींद ले रहे, उसको कुछ लेना देना नहीं है। तो गीबत की वजह से, मैं ये कहना चाहता हूं, गीबत की वजह से कभी कभार नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, सुमा नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, हम और आप मां की ममता को लात मार देते हैं, नऊज़ बिल्लाह, गीबत की वजह से। गीबत की वजह से मोहब्बत की जो जड़ें ना बेअथाह गहराइयों में होती हैं, गीबत की वजह से वो खोखली हो जाती हैं। गीबत की वजह से आपका पार्टनरशिप खत्म हो जाता है। गीबत की वजह से आपका पड़ोसी हमेशा हमेशा के लिए आपके लिए दरवाजा बंद कर देता है। आपका करीबी रिश्तेदार आपसे हमेशा हमेशा के लिए मुंह मोड़ लेता है। आपका सगा भाई आपके दुश्मनी के पीछे पड़ जाता है, कब टाइम मिले शूट कर दे। ये गीबत है दोस्तों। गीबत की वजह से ये तमाम हौलाकियां, बर्बादियां दुनियावी एतबार से देखने को मिलती हैं। और गीबत की वजह से तलाक और खुला की नौबत आ जाती है। वही चीज जो चंद सालों पहले, चंद महीनों पहले, चंद दिनों पहले बहुत ही खुशी नाज़ो नखरे के साथ अंजाम दी गई थी, आज तलाक के दहाने पर पहुंच जाती है गीबत की वजह से। और आते हैं दूसरे मरहले पर, इंसान की दूसरी जिंदगी बरज़खी जिंदगी। दो मिनट लूंगा। बरज़खी जिंदगी मरने के बाद से लेकर के जब तक क़यामत कायम नहीं होगी। हमने शुरू में एक हदीस कोट करी थी मुसनद अहमद की कि अगर हमने और आपने अपने आप को गीबत से नहीं बचाया तो मरने के बाद का जो पहला डगर, पहली मंजिल, पहला जीना है यानी कब्र, वहां हमें और आपको अजाब इलाही से कोई नहीं बचा सकता है, सुपर पावर भी नहीं बचा सकती है, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। इसलिए हमें और आपको चाहिए कि हम और आप अपने आप को गीबत से महफूज रखें। नंबर तीन, उखरवी जिंदगी, इसी पे अपनी बात खत्म। उखरवी जिंदगी, इसके हवाले से एक हदीस कोट करूंगा, सुनन अबू दाऊद की, किताबुल अदब बाबुन फिल गीबा, हदीस नंबर 4878। लंबी हदीस, इस हदीस को हदीस मेराज कहा जाता है। अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रावी हदीस कहते हैं, वलम्मा उरिजा बी फमररतु बिकौमिन लहुम अज़्फ़ार फमररतु बिकौमिन लहुम अज़्फ़ार यख़मिसून सुदूरहुम व वुजूहहुम फ़क़ुल्तु मन हाउला या जिब्राइल قال هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم رواه أبو داود في سننه।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मेराज कराया गया, अल्लाह के रसूल कह रहे हैं जब मुझे ऊपर ले जाया गया तो मैंने वहां जहन्नम में एक गिरोह देखी, एक जमात देखी, वो अपने सीनों को और अपने चेहरों को खरोच रहे थे। किस नाखून से? ये नाखून नहीं काम करेगा दोस्तों, नऊज बिल्ला, माज अल्लाह, हम सबको अल्लाह इससे बचाए। नुहास, पीतल और ताबे के नाखून थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम चीजों पर कादिर है, जब जहां जैसा जो चाहे कर सकता है। पीतल और ताबे के नाखून लोग खरोच रहे थे अपने सीनों को, अपने चेहरों को। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर इल्म गैब होता तो हज़रत जिब्राइल से नहीं पूछते। हज़रत जिब्राइल से पूछा, हज़रत जिब्राइल जरा बतलाओ माजरा क्या है, ये कौन से लोग हैं? हज़रत जिब्राइल ने कहा ये कौन सी कौम है, कौन से लोग हैं? याकुलूना लुहुमन नास, जब दुनिया में थे तो लोगों के गोश्त को खाया करते थे, यानी गीबत किया करते थे। वयकाउना फी आराधिहिम, और एक दूसरे के इज्जत और नामूस को तार तार करने के डर पे लगे रहते थे, बेइज्जती करने पे तुले रहते थे, जिसकी बुनियाद पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके लिए यह अज़ाब मुतय्यन कर रखा है। दोस्तों ये गीबत की हौलनाकी है। दोस्तों इंसान के जिस्म का सबसे अहम हिस्सा कौन सा हो सकता है? दोस्तों सबसे अहम हिस्सा कौन सा हो सकता है? दिल और चेहरा। कैसे? लॉजिकली, मैं डंडी लेकर के तकरीर कर रहा हूं, कोई बच्चा हरकत कर रहा है गंदी हरकत, मुझे गुस्सा आया, मैं डंडी फेंक के मारूंगा। फितरी तौर पे आपका हाथ कहां जाएगा? पीठ पे, पैर पे, कहां? यहीं पे जाएगा। गोया आपके नजदीक सबसे अहम हिस्सा आपका चेहरा है। बाहर जोरदार आवाज आए, धमाका हो जाए, हर कोई शख्स ये बोल पड़ता है, अरे यार आवाज इतनी तेज थी, कलेजा मुंह को आ गया, ऐसा लग रहा था सीना भी फट जाएगा, हाथ यहां चल जाता है, दिल धड़कने लगता है। गोया आपका सीना और ये चेहरा सबसे अहम तरीन हिस्सा है। ये अहम तरीन हिस्सा जिसको बचाने के लिए, बनाने के लिए, संवारने के लिए दुनिया के अंदर हम और आप नऊज़ बिल्लाह कितनी कोशिशें करते हैं, नाजायज कोशिशें भी कभी कभार कर लेते हैं। सुबह उठे सेव कर रहे, अल्लाह ने मर्द बनाया था, पता नहीं क्या बनना चाहते हैं, सेव कर रहे। हार्ट अटैक, अटैक की बीमारी है, हार्ट की बीमारी है, इंटरनेशनल पैमाने पर सफर कर रहे, सर्जरी कराना है, यहां बनाने की कोशिश, और जहन्नम में गीबत की बुनियाद पर दुनिया में जिसे बनाने और संवारने और बचाने की कोशिश कर रहे थे वहां बिगाड़ रहे, खुद खरोच रहे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि ऐ बारे इलाहा हमें और आपको तमाम लोगों को गीबत और गीबत जैसी और बड़ी बीमारियों और बुराइयों से हमें सामेज के लिए महफूज कर दे। ऐ बारे इलाहा समाज में, माशरे में गीबत जैसी और जो बुराइयां पाई जा रही हैं, ऐ बारे इलाहा हमारे समाज और माशरे को इन तमाम बुराइयों से ख़त्म कर दे। ऐ बारे इलाहा हम में से जो लोग बीमार रहा करते हैं उन्हें तो सफाए कामिला आजिला मुस्तमिरा अता फरमा। ऐ बारे इलाहा हमारे जो मज़लूम भाई हैं बिलखसूस फिलस्तीन और गज़ा के, ऐ बारे इलाहा तुम उन पर अपनी गैबी मदद फरमा। व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ़ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।